सब कुछ दोस्ती से शुरू हुआ था। एक नॉर्मल सी हेलो, फिर रोज की बात कर आदत, फिर फिक्र, फिर वो हाल जहां तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड थी और मैं तुमसे मोहब्बत कर बैठा। ना मैंने प्लान किया था, ना दिल से पूछा था, बस एक दिन अचानक समझ आया। मैं तुम्हारी हर बात का इंतजार करता हूं, तुम्हारी हर मुस्कुराहट से जिंदा हो जाता हूं, और तुम्हारी उदासी मेरे पूरे दिन का रंग छीन लेती है। तब समझ आया, बेस्ट फ्रेंड से प्यार हो गया और मैं कह भी ना सका। दोस्ती टूटने का डर इतना था कि दिल को ही चुप करा दिया। बेस्ट फ्रेंड से प्यार हो गया, अब उसकी हर यार में दर्द होता है। हर तू तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, सीने में सीधा उतर जाता है। बेस्ट फ्रेंड से प्यार दागार, और सबसे मुश्किल बात ये थी उसे खोना भी नहीं था, और उसे सिर्फ दोस्त समझना भी मुमकिन नहीं रहा था। तुम मुझे अपनी लव लाइफ बताती थी, किसने तुम्हें टेक्स्ट किया, किस पर थोड़ा क्रश सा लग रहा है, किस बात पर तुम कंफ्यूज हो। मैं सब सुनता था, मशवरा भी देता था, तुम्हें समझाता भी था, कभी कभी तो खुद ही कहता, हाँ वो बंदा अच्छा लग रहा है, ट्राई कर सकती हो। और ये कहते वक्त मेरा दिल अंदर से गिरता रहता था। सोचो, जिस लड़की को तुम चाहो उसके लिए तुम खुद किसी और का नाम सजेस्ट कर रहे हो। इससे ज्यादा बेवकूफी और इससे ज्यादा मोहब्बत शायद एक साथ नहीं होती। मुझे याद है एक रात तुम बहुत रोई थी, किसी ने तुम्हारा दिल तोड़ दिया था। तुमने फोन पर बस इतना कहा, प्लीज बात करना, बहुत बुरा लग रहा है। मैं पूरी रात जगता रहा, तुम्हें हंसाने की कोशिश करता रहा। तुम्हारी सांसों के बीच जो आंसू अटक रहे थे, मैं लफ्जों से संभलता रहा। उस रात मुझे समझ आया मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ, क्योंकि इंसान दोस्ती में भी फिक्र करता है। मगर जिस दर्द को मैं तुम्हारे लिए महसूस कराता है, मैंने कई बार सोचा कि तूने सब सच बता दूं कि कह दूं मुझे तू सिर्फ दोस्त नहीं लगती, कि कह दूं जब तू किसी और का नाम लेती है मुझे तकलीफ होती है, कि कह दूं मैं तुझे हर दुआ में मांगने लगा, मगर फिर दर सामने आ खड़ा होता। अगर तुम दूर हो गई तो, अगर तुम ऑकवर्ड हो गई तो, अगर तुमने मुझसे बात करना कम कर दिया तो, अगर वो दोस्ती ने चली गई जिसके सहारे मैं तुम्हारे करीब हूँ, इसलिए मैं चुप रहा और अपने दिल का गुनहगार बन गया। गर्दन तुम मेरे जे कहा बेबोजती कुर्मी लाइफ नहीं नहसिया मुनरु सिलाम तो थ्रू कि हम जिस चीजों में जलत कर शुरू तरह गाता हूँ ना उस पता से नहीं लगा है तुम्हारी कूर पर तूचना चर करता हूँ, और मुकांगा का तिशार में कभी मुमकिन नहीं होता उस रात का न कर ले बार रब से तू मेरे नाम तेरे के प्रचार तुम्हें संभल लेके जाता तुम माने।
है बुझाए कमी संभले की ताकत मामी मानी मैंने कई बार सोचा कि तुम्हें सब सच बता दूं कि कह दूं मुझे तू सिर्फ दोस्त नहीं लगती कह दूं जब तू किसी और का नाम लेती है मुझे तकलीफ होती है कह दूं मैं तुझे हर दुआ में मांगने लगा हूं मगर फिर दर सामने आ खड़ा होता अगर तुम दूर हो गई तो अगर तुम मौकुर हो गई तो अगर तुमने मुझसे बात करना कम कर दिया तो अगर वो दोस्ती भी चली गई जिसके सहारे मैं तुम्हारे करीब हूं इसलिए मैं चुप रहा और अपने ही दिल का गुनहगार बन गया तुम्हें मुझे खबर लाइफ बस मगर उसिया बहुत हो क्योंकि तुम जिस जगह मुझारत तेरे शुक्र अदा कर रही थी मैं सभा से निकल कर तुम्हारे दिल तब तोच गजरत था और मजा था कि शायद कैदी मुमकिन नहीं होता उस रात मैंने पाहीदा रब से तुम्हें मातने कहता है तुम्हें समुंदर की कहते वाद मगर तभी आज घर में ढोलकी की आवाज थी बाहर रोशनियां लगी हुई थी अंदर रिश्तेदारों की हंसी गुंजराई थी सब कहते थे मुबारक हो आज तुम्हारी जिंदगी का सबसे खूबसूरत दिन है मैं बस मुस्कुरा देता था क्योंकि कौन समझा था कि आज जो सजाया जा रहा था वो दुल्हा नहीं मेरी बर्बादी थी आज जो जरा मेरे सर पर बंधा जा रहा था उसके हर फूल के नीचे एक मरा हुआ ख्वाब लटक रहा था आज जो शेरवानी मैंने पहनी थी उसके हर धाबे ना तुम्हारा नाम उलझा हुआ था और सबसे बड़ा सच ये था निकाह मेरा था मगर जनाजा मेरी मोहब्बत का उठ रहा था सुबह अम्मी ने मेरे कमरे का दरवाजा खोला
चेहरे पर दुआ थी, आंखों में नमी भी थी। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रख कर कहा, बेटा, अल्लाह तुम्हारी नई जिंदगी में बरकत दे। मैंने झुक कर उनका हाथ चूम लिया, मगर दिल ने धीरे से कहा, नई जिंदगी तो उस दिन रुक गई थी, जिस दिन मुझे पता चला कि तुम मेरी नहीं हो सकती। उसके बाद जो भी चल रहा था वो बस सांसें थी, जीना नहीं। मैं आईने के सामने खड़ा हुआ, अपने आप को देखा, वो दुआ कर रहा था। मगर आंखें उस आदमी की थी, जो अपनी मर्जी से नहीं, अपनी मजबूरी से शादी कर रहा हो। कभी मैंने भी तुम्हारे साथ शादी का सपना देखा था, बहुत सीधा सा सपना, न किसी शहजादी जैसा, न किसी फिल्म जैसा, किस इतना। निकाह के वक्त तुम सामने बैठी हो, मैं कबूल है कहते हुए तुम्हारी आंखों में देखूं। तुम्हारे हाथ पर मेरी उंगलियां हल्का सा काम कर दिख जाएं। रुखसती के वक्त तुम रो रही हो, और मैं तुम्हें तसल्ली दे रहा हूँ। अब मैं हूं ना। बस इतना सा ख्वाब था, लेकिन जिंदगी को शायद मेरी छोटी खुशियां भी मंजूर नहीं थी। उसने शादी तो लिख दी, मगर दुल्हन के नाम के सामने किसी और का नाम रख दिया। और मेरा दिल उस दिन से आज तक उस एक बदले हुए नाम का मातम कर रहा है। निकाह मेरा था, मगर जनाजा मेरी मोहब्बत का था। मैं से हाँ बांध कर बैठा था, और अंदर एक खबर खुद रही थी। निकाह मेरा था, मगर दिल उसका था। मेरे हाथ किसी और के लिए सज रहे थे, मगर मेरी रूह पर आज भी उसी का नाम लिखा था। निकाह मेरा था, मगर रो रहा अंदर कोई और था। ज़बान कबूल है कह रही थी, मगर दिल हर दफा चीख कर कहता था, ये रिश्ता मेरा नहीं। बारात निकलने से पहले सब मेरे आसपास खड़े थे। कोई जरा ठीक कर रहा था, कोई जूती संभल रहा था, कोई वीडियो बना रहा था, कोई मजाक कर रहा। भाई आज के बाद आजादी खत्म। सब हंस रहे थे, मैं भी हल्का सा मुस्कुरा दिया। लेकिन उस हंसी के नीचे मेरी सारी उम्र का दर्द दबा हुआ था। मैंने एक पल के लिए सबसे नजर बचाकर फोन निकाला। गैलरी खोली, तुम्हारी तस्वीर सामने आ गई। मैं बहुत देर तक उस तस्वीर को देख रहा। सोचा आज अगर तुम एक बार कह दो
मत करो ये शादी, तो शायद मैं सब छोड़ दूं। घर, लोग, रस्म, रिवाज, सब, मगर तस्वीरों के लोग बोलते नहीं, और हकीकत में तुमने कभी रोका भी नहीं। क्योंकि तुम्हें क्या खबर थी कि कोई तुम्हारे नाम पर अपनी पूरी जिंदगी हारने जा रहा है। निकाह की रोशनियां बहुत तेज थी, मुझे लग रहा था जैसे हर बुग मेरे चेहरे पर नहीं, मेरे जख्मों पर चमक रहा। साहब ने कागज धारा,